जल्दी से मेरी वीडियो को सेव कर लें क्योंकि आपके बहुत ज़्यादा काम आने वाली है। जैसे ही वेदर चेंज हुआ है तो अपने साथ वो बहुत अच्छी-अच्छी चीज़ें भी लाया है। तो जैसे ठंड लाया है, इसी तरह जो है ना ज़ुकाम, गला ख़राब और जो है ना वायरल इन्फेक्शन, फ्लू वग़ैरह ना इस तरह के लाया है। तो ये बहुत बेस्ट है। ये आपने क्या करना है, एक बड़े वाला मग या 2 छोटे कप पानी के लेने हैं, उसके बाद सौंफ थोड़े से लेने हैं, उसके बाद अदरक के 2 टुकड़े लेने हैं, तो जब ये लहसुन के लेने हैं, 2 छोटे वाली इलायची, 1 बड़े वाली इलायची, एक सिनेमन स्टिक और 5 से 7 जो है ना काली मिर्च वो आपने लेनी है। ये सारे इंग्रेडिएंट्स हैं। आपने क्या करना है, पानी जब बॉयल हो जाए आपने सारी जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो डाल देने हैं। आपने क्या करना है, इसको पकाना है तकरीबन जब ये आधा कप रह जाए पानी का। और जो है ना लहसुन जो है वायरल इन्फेक्शन जो होते हैं फ्लू वगैरह इसके लिए बहुत बहुत इफ़ेक्टिव है। ये सारी चीज़ें जो है ना बहुत इफ़ेक्टिव, मुझे सुबह ही मतलब इतना ज़्यादा मेरा गला ख़राब था, नमाज़ के बाद ही मैंने फ़ौरन ये वाला कहवा बना लिया और ना मैंने पी लिया। अल्हम्दुलिल्लाह मेरा गला बहुत बेहतर है। तो आपने बेशक आप छोटे हैं, बड़े हैं, बच्चे हैं, सब ही इसको आराम से यूज़, इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। और एंड पे आपने हनी डाल लेना है और आपने ये वाला पी लेना है और इससे आपने लाज़मी ट्राई करना है और इसके रिज़ल्ट्स मेरे साथ शेयर करने हैं। तो आपने वीडियो को शेयर भी करना है और कोई अच्छा सा कमेंट भी करना है। बाय बाय, अल्लाह हाफ़िज़।